बट बाहर आ रहा है स्नोस्टॉर्म बहुत तगड़ा। डैम, आई होप दिस आई रीच होम। इतनी ठंड में जॉब हंट दोबारा चालू होगा, बट ऑफिशियली ये सीजनल जॉब ऑलमोस्ट ख़त्म हो जाएगी। मैंने कोई सबसे धोखेबाज चीज़ देखी है तो वो है वेलकम बैक टू आवर चैनल। सो आज की वीडियो होने वाली है डे इन माई लाइफ वीडियो, बिकॉज बहुत ज़्यादा बिजी शेड्यूल चल रहा है और मुझे लग रहा था कि मैं कुछ भी नहीं डाल पा रही हूँ तो एटलीस्ट आप लोगों को यही दिखा दूँ कि मैं क्यों बिजी चल रही हूँ, क्या मेरा शेड्यूल है। सो अभी मैं जा रही हूँ क्लास, देन उसके बाद हम जाएंगे जहाँ मैं काम करती हूँ वहाँ पे, एंड देन उसके बाद मैं आपको दिखाऊँगी कि यहाँ पर कितनी स्नो पड़ रही है आज। तो लेट्स गो, क्योंकि मैं ऑलरेडी लेट हूँ क्लास के लिए। -22 फील्स लाइक मैं सुबह सुबह कॉलेज जाना आसान नहीं है यार। जिन भी स्टूडेंट्स की सुबह टाइमिंग है, आई कैन रियली फील यू गाइस, डैम टफ गाइस। दुनिया में अगर मैंने कोई सबसे धोखेबाज चीज़ देखी है तो वो है कनाडा की धूप। सूरज देख के लगेगा कि तुम मियामी हो, इतनी गर्मी है, बट असल में -22, एक्चुअल में टेम्परेचर है -12 और फील्स लाइक है -22। सो डैम कोल्ड। कोई भी पार्ट खुलाओ तो लगता है बस गए। सो फुल्ली पैक्ड होके निकलना पड़ता है, कोई फ़ायदा नहीं है सूरज का। और ये रही मेरी बिल्डिंग गाइस जहाँ मैं पढ़ती हूँ। आई स्टडी न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी स्कूल ऑफ कंटिन्यूस स्टडीज़। What you see is there's a lot of different channels, but search engines is at the top. People are still using lots of different ways to गाइस एट द एंड तुम 25 लाख रुपए यूट्यूब वीडियोस देखने के देते हो तो तुम घर पे बैठ के देख सकते थे। कैसा लग रहा है फिर आपको? मैं वो भी नहीं देखी। Hello everyone, I'm Shara from the Pinga. Today I'm gonna talk about हमारा प्रोफेसर यहीं पे आया हुआ था ये देखने, और फिर टीना ने उसको पता है क्या दिखा दिया, ये, क्योंकि इसने मेरी चैट खोल रखी थी। गाइस उसको क्या बोला है बताइए, मैंने क्या बोला उसको कि हेडर वेडर मिसिंग है और कॉन्टेक्स्ट वॉन्टेक्स्ट का कुछ है ऐसी है गाइस, कुछ तो है। ये सब्जेक्ट ऊपर से जा रहा है बट ठीक है, आई एम लविंग दिस। बढ़िया तो लेकिन अक्षय कुमार था, एपिक वाज अक्षय कुमार। गाइस ये लड़की क्यूट लड़के देख रही है। नहीं गाइस ये आईटी का क्यूट सपोर्ट गाय नहीं है, वो है मना कर दे, चल कर देना है, वो है क्यूट बस। कैसा लगता है आपको जब आपकी बस छूट जाती है? नीना छूटी नहीं है, दूसरी दिशा में ही चली गई है। गवर्नमेंट भाई बहुत ठंड है भैया गाइस, मेरी आंख भी अंदर चली गई है ठंड के मारे। मैं तो हुई पैक्ड गाइस, ये आंखें भी अब बंद हो जाएंगी थोड़ी देर में। ये आली बस आली मैं तो भाग रही हूँ श्रेया घर, तू जा अपने घर मैं अपने घर, फिर शिफ्टों पे मरेंगे पे जाऊंगी, फिर सैटरडे को फिर से दिखूंगी मैं यूट्यूब वीडियो में। वो वीडियो ये सैटरडे को नहीं जाएगी ना, ये मेरी बस नहीं है, ये यॉर्क की बस है। सबसे बुरा होता है यहाँ पे विंटर में बस का वेट करना, जो कि मुझे नहीं करना बट मैं इसकी वजह से करती हूँ। बट इसको मरते हुए पैदल जाना, इट्स नॉट एनी बेटर। मुझे इसके बाद जाना है 1 घंटा ट्रैवल मरते हुए नहीं जिंदा डाकी इज मरते हुए। ये देखो चालू लोग, पास इसका खत्म हो चुका है, यही दिखाएगी बस में ताकि पैसे बच जाए। ये देख रहे हो इंडिया के जगाड़ू लोग। हो गया ना बहुत, उसके बारे में तो बताए, उसके बारे में बाद में बताया जाएगा। तो पूरा डेडिकेटेड ब्लॉग बनना चाहिए मेरी आप बीती पे। तो गाइस यार डिस्प्रेशन में 2 दिन डिस्प्रेशन में थी गाइस ये, उस पर हम चर्चा करेंगे थोड़े दिनों बाद कि सैटरडे को करेंगे। सैटरडे के व्लॉग में आपको चर्चा दिखाई देगी। टेस्ट इफ आई विल यू विल लेट अस नो दैट इट दिस टेक्निक पासेस और नॉट। बस आ चुकी है गाइस, बाय। आ गई वापस, लेकिन वापस आके ब्रेक नहीं हुआ है, मुझे करनी है लॉन्ड्री।
कुछ बनाना है, खाना है एंड देन निकलना है, बस लिटरली 1 घंटा। ओके गाइस, तो कुकिंग मोड हो गया चालू। मैं अभी से सब्ज़ी बना के रख के जा रही हूँ ताकि रात को मैं जब आऊँ तो खाना मेरा रेडी। ओके गाइस, सो मैं आ चुकी हूँ बस स्टॉप पे। यहाँ से लेंगे बस, फिर लेंगे सबवे एंड पहुँचेंगे टोरंटो ईडन सेंटर, जहाँ पे लास्ट 2 वीक से मैं काम कर रही हूँ। आई वॉज एक्चुअली वर्किंग एट यॉर्कडेल, वहाँ के स्टोर पे, बट उन्हीं का एक स्टोर ईडन सेंटर में है एंड दे नीडेड हेल्प देयर, तो हमको वहाँ पे शिफ्ट कर दिया था फॉर द लास्ट 2 वीक्स एंड इट्स फार अवे, बट बिकॉज एनीवेज ये जॉब ख़त्म होने वाली है इस वीक, क्योंकि आई वॉज अ सीजनल कैशियर देयर, सो अब वो ख़त्म होने वाली है एंड इतनी ठंड में जॉब हंट दोबारा चालू होगा। बट फॉर द टाइम बीइंग इट वाज अ रियली गुड जॉब। द पीपल वर रियली नाइस, जितना कंपेरेटिवली मैंने लोगों से सुना है बाकी लोगों से अबाउट देयर जॉब एंड हाउ they get to work, I found myself very fortunate because of the people there and the way they treated us all. It was very professional, very polite and that's what I like. अभी ईटन सेंटर वाला स्टोर क्लोज़ हो रहा है, तो इसलिए उनको हेल्प चाहिए थी। क्लोजिंग के टाइम पे सेल ज़्यादा होती है, सेल आई हुई थी उनके स्टोर पे, तो बहुत लोग थे, तो इसलिए उन्होंने वहाँ पर हमें शिफ्ट किया एंड स्टोर क्लोज हो रहा था, तो उन्होंने काफ़ी चीज़ें हमें न्यू, लाइक आई गॉट अ लॉट ऑफ क्रॉकरी न्यू बिकॉज आई वर्क इन विलियम्स सोनोमा विच इज़ अ हाउस कुकिंग एंड दोज थिंग्स रिलेटेड स्टोर। तो मुझे बहुत सारी क्रॉकरी मिल गई थी, ग्रोसरी स्टफ मिल गया था एंड दे आर वेरी पोलाइट। ऑल इन ऑल एज अ फर्स्ट जॉब इट वाज अ ग्रेट एक्सपीरियंस वर्किंग देयर। अभी 3 दिन बाकी हैं, लाइक आज का, कल का, इन परसों का दिन, आई एम स्टिल वर्किंग देयर एंड देन ऑफिशियली ये सीजनल जॉब ऑलमोस्ट ख़त्म हो जाएगी। दे माइट कॉल अस फॉर फ्यू शिफ्ट्स बाद में, बट इस फॉर द टाइमिंग इसका पीरियड ख़त्म हो चुका है, सो दैट्स इट। एंड आज ठंड है तो बस स्टैंड पे बस में बैठ के वेट कर रही हूँ बस के आने का। गाइस, मैं आ चुकी हूँ काम पे और ये मेरी शिफ्ट स्टार्ट, सो आप लोगों से मिलूँगी मैं 9 बजे जब मैं शिफ्ट करूँगी। अभी 2 बज रहे हैं। Right here is the store I used to work in. अब सीज़न ख़त्म हो चुका है, तो आई एम डन विद माई शिफ्ट्स एंड जॉब चालू होगी दोबारा। ओके गाइस, सो आई एम गोइंग बैक होम टंडा से, बट अब यहाँ पे आ चुका है स्नोस्टॉर्म। सबके मैसेज आ चुके हैं मेरे पास, घर आराम से पहुँची हूँ बिकॉज 40 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से स्नोस्टॉर्म भी आया हुआ है। स्टार्टिंग आई गेस 60 से हुई थी उसकी, तो जब तक मैं फिंच पहुँचूँगी इट विल टेक मी अराउंड 1 आवर, तो तब तक क्या हाल होगा देखते हैं। बिकॉज मैं सुबह कुछ भी नहीं था ऐसा, तो नॉर्मल शूज़ पहन के आ गई, कुछ पहन के नहीं। बाकी देखेंगे क्या होता है। स्नोस्टॉर्म में बर्फ़ का है, बस की टायर पे खड़ी हूँ मैं इस वक्त बिकॉज पूरा एरिया बर्फ़ से भर चुका है। बर्फ़ इतनी है कि पैर भी नहीं रखा जा रहा है इस वक्त। ओह गॉड, 50 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से बर्फ़ पड़ रही है एंड इट्स डैम। आई होप दिस आई रीच होम।
थोड़ी ही डिस्टेंस है बट पार करके जाना है। पूरे दिन काम करने के बाद एनर्जी नहीं रहती ये सब भी चलने की। ऑनेस्टली जितना अच्छा लगता है ना स्नो, उतना ही वियर्ड लगता है ऐसे टाइम पे। इनफैक्ट अगर अभी आप आसमान देखोगे ना तो इट्स नॉट डार्क, और रात के 10 बज रहे हैं, पूरा ऊपर सफ़ेद, नीचे सफ़ेद, ऊपर सफ़ेद सफ़ेद। ट्रूली अ विंटर वंडरलैंड। चलो मेहनत करते चलो, घर पहुंच ही जाएंगे। गाइस मुँह में आइस आ रही है तो घर पहुंच के ही चलाऊंगी फ़ोन। गाइस मैं घर तो आ गई हूँ बट घर के अंदर घुसूंगी कैसे? ये तो पूरी स्नो है। शिट। ओह गॉड। कूल। ओके and we are home. Okay guys, so that's it for today's video. I've tried to show you guys everything जो as an international student यहाँ पे होता है, जो भी शेड्यूल होता है हमारा, struggle in the snow, waiting for the bus in the snow, going for morning classes. It's way too hard, but what keeps me motivated is your love. कमेंट कर देना, शेयर कर देना वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना प्लीज़। इट हेल्प्स मी सॉर्ट ऑफ मोटिवेशन लाती है मेरी लाइफ में कि हाँ ठीक है, आई एम डूइंग समथिंग दैट यू गाइज आर लाइकिंग, एंड आई विल ट्राई टू शो यू गाइज द एंटायर जर्नी जो आगे रहती है। अभी जॉब हंट भी बाकी है, एंड देर आर लॉट ऑफ थिंग्स देर आर लॉट ऑफ इंफॉर्मेशनल वीडियोज दैट आर गोइंग टू कम अप इन माई चैनल नेक्स्ट। सो सब्सक्राइब इट नाउ, इट्स फ्री, you already know the drill by now, so do it now.